मैं ना लोकल्स के जैसे इस स्कर्ट में जीन्स में ना पहाड़ से उतर के आई, क्योंकि दार्जिलिंग स्टेशन से ना वो टॉय ट्रेन निकल जाती। मैंने लॉन्ग रूट नहीं लिया, पहाड़ से उतरे लोकल्स के जैसे। और हम लोग बहुत खुश हैं। खुश हो कि नहीं? दार्जिलिंग की थोड़ा बिल्कुल आराम से किया जाता है, क्योंकि इसका इसका टेम्परेचर जब ड्रॉप डाउन होता है देन इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा है। जैसे कि आप लोगों ने लास्ट व्लॉग में देखा था कि हम लोगों ने महाकाल जी के दर्शन किए थे। उसके बाद हम लोगों ने रेंट की थी स्कूटी नेक्स्ट डे के लिए और फिर हम लोग निकल गए थे होप ग्लेनरिस बेकरी के लिए। तो होप ग्लेनरिस बेकरी दार्जिलिंग के मॉल रोड में मिल जाएगी आपको बीच में, और ये फोटो के लिए बहुत अच्छा प्लेस है। हम लोग ना होप ग्लेनरिस बेकरी में आ गए हैं। कल हम लोग 2 बार आए, दोनों बार एगलेस खत्म हो चुका था। पिकते अब आया कि नहीं आया। और हम लोग बहुत होप से आए इस होप ग्लेनरिस बेकरी में। तो हम लोगों ने अपना बास्केट ले लिया। और यहाँ की बेकरी मस्ट ट्राई है, आप ज़रूर से जाके ट्राई कीजिएगा। वेज के ऑप्शंस बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड होते हैं, तो जितना आप अर्ली मॉर्निंग या नून तक जाएंगे तभी तक मिलेंगे, क्योंकि इवनिंग तक वेज के सारे आइटम सोल्ड आउट हो जाते हैं। तो हम लोगों ने कुछ पेस्ट्रीज और कुछ ये ट्राई किया था। हम लोगों ने एक बिस्किट भी ली थी घर ले जाने के लिए, और एक्चुअल में बहुत टेस्टी थी। यहाँ पे आपको जो जो सामान लेना है वो अपनी बास्केट में ले लीजिए, फिर बिलिंग करा लीजिए, और बैठने का आपको अंदर भी मिल जाएगा। हम लोग बाहर बैठ के इंजॉय कर रहे थे वेदर को। वेदर भी काफ़ी अच्छा लग रहा था और सामने से माउंटेन्स दिख रहे थे, तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा था। इसके बाद हम लोग को जाना था दार्जिलिंग रेलवे स्टेशन। तो हम लोगों ने गूगल मैप ऑन किया, क्योंकि वहाँ से ज़्यादा मीटर नहीं दिखा रहा था, 600-700 मीटर दिखा रहा था। तो हम लोगों ने सोचा चलो वॉक करके ही चले जाते हैं, बट गूगल मैप ने रास्ता दिखा दिया कुछ और ही, जो कि रास्ता था ही नहीं गाइस। उसने दिखाया पहाड़ों से डायरेक्टली उतर के जाने का, जैसे लोकल्स जाते हैं, और लिटरली वो बहुत क्रेजी एक्सपीरियंस था। बट अगर हम लोग वहाँ से नहीं जाते तो हम लोग शायद अपनी टॉय ट्रेन मिस कर देते, क्योंकि वो आज के डे की लास्ट टॉय ट्रेन थी। तो हम लोग कैसे तैसे करके पहुंच ही गए थे फाइनली। फ्रेंड्स, अभी मैं हूँ दार्जिलिंग रेलवे स्टेशन। पीछे सनसेट हो रहा है, इतना सुंदर व्यू आ रहा है। और यहाँ पे है ट्रैक जो कि टॉय ट्रेन का है। अभी हम लोगों ने टॉय ट्रेन के साथ फोटो वीडियोस ली। लेकिन हम लोग को टिकट नहीं मिली, क्योंकि सारी टिकट सोल्ड आउट हो गई थी। बट हम लोगों ने देखा उसको, स्टीम वाली टॉय ट्रेन थी। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, मेरा फर्स्ट टाइम था। मुझे तो बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट थी। इससे पहले ना मैंने इको पार्क की वीडियो डाली थी, जिसमें मैंने घूम स्टेशन की टॉय ट्रेन दिखाई थी। ये रियल टॉय ट्रेन थी, जो कि इंडिया का या वर्ल्ड का इंडिया का सबसे हाईएस्ट रेलवे स्टेशन है, घूम स्टेशन। ये दार्जिलिंग है, यहाँ से घूम जाएगी। और उधर सारी ना टॉय ट्रेन सारी पार्क है उधर, और यही से टॉय ट्रेन निकली थी, जो आपकी आपने वीडियो में देखी अभी। गाइस, हम लोग सनसेट देख रहे थे। सन इतनी तेजी रोशनी के साथ सेट हो रहा था ना कि मैं उसको अपनी आंखों से देख ही नहीं पा रहा था। बट अब ये सेट हो गया। मैं ना लोकल्स के जैसे इस स्कर्ट में जीन्स में ना पहाड़ से उतर के आई, क्योंकि दार्जिलिंग स्टेशन से ना वो टॉय ट्रेन निकल जाती। मैंने लॉन्ग रूट नहीं लिया, पहाड़ से उतरे लोकल्स के जैसे। मैंने वो सोचा था इस ट्रिप में ना पूरा लोकल वाला फील लेके एंजॉय करेंगे। आज पहले दिन ही सारा ही एक साथ ही हो गया। को भी टिकट्स लेनी है तो आप कुछ दिन पहले ही ऑनलाइन बुक कर लीजिए, क्योंकि सारी टिकट सोल्ड आउट हो जाती है। वो काउंटर पे जाके वेट मत कीजिएगा, अदरवाइज नहीं मिलेगी। बट हम लोगों ने टॉय ट्रेन के साथ काफ़ी फ़ोटो वीडियोस ली और बहुत इंजॉय किया। सनसेट हो रहा था उस समय, और इतना खूबसूरत व्यू था, क्या बताऊँ। इसके बाद हम लोग निकल गए थुक्का खाने के लिए। ये दार्जिलिंग आए और मोमो से थुक्का ट्राई नहीं किया तो क्या ही किया।
उसके बाद हम लोग मॉल रोड में घूम के पहुंच गए थे गोल्डन टिप्स, क्योंकि चाय भी तो लेनी थी। दार्जिलिंग की चाय तो ट्राई करनी बनती ही है। फ्रेंड्स, तो अभी मैं खड़ी हूँ गोल्डन ट्यूलिप्स के नीचे, जो कि दार्जिलिंग की आइकॉनिक टी शॉप है, जहाँ पे आपको हर वेराइटी की दार्जिलिंग की स्पेशल टी देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ पे परचेज कर सकते हैं और यहाँ पे टेस्ट भी अवेलेबल है, वो भी फ्री में। तो चलिए अंदर चल के देखते हैं कौन कौन सी चाय है। यहाँ पे कोई डिस्काउंट भी चल रहा है। 250 ग्राम जो 530 की है वो 500 में मिल रही है, और भी बहुत सारे ऑफर देखने को मिल रहे हैं। अंदर चल के एक बार शॉप को ओवरव्यू कर लेते हैं। तो हम लोग के पास टेस्टिंग के लिए टीज आ गई है, तो वही देख रहे हैं। ये है वाइट सिल्वर टिप एंड दिस इज ओलोंग मेलेडी दार्जिलिंग टी, मुस्टैच फ्लैश ऑर्गेनिक दार्जिलिंग टी सेकंड फ्लश। Go from this one. ओके, Or go green. ग्रीन टी। It's a type of Darjeeling tea flavor. ओके, द ऑर्गेनिक वन। Organic. ओके, Nothing mixed. the black one you are okay. Okay, so we will taste the white silver tip first. तुमको टेस्ट नहीं आता, ग्रीन टी जैसा फील आ रहा है। So the first one you're trying, this is called white tea. White tea is 10 times better than normal green tea. जो आप green tea यूज करते हैं उससे बहुत अच्छा होता है। इसमें रोज फ्लेवर भी आता है क्या? रोज फ्लेवर है हमारे पास। अच्छा, रोज फ्लेवर है। ये plain white tea. ओके। So white tea is actually made from the buds of the tea plant. So these are the buds of the tea plant. It's covered with white type of hairs Okay. to protect it from insects. So it is said that the buds retain most amount of antioxidants in it compared to normal green tea. This is the oolong. नॉर्मल दार्जिलिंग टी थोड़ा बिल्कुल आराम से किया जाता है, क्योंकि इसका टेम्परेचर जब ड्रॉप डाउन होता है देन उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा है। दिस इज दार्जिलिंग लॉन्ग टी। तो लॉन्ग टी यू कैन से इट्स अ ब्लेंड ऑफ ब्लैक टी एंड ब्लैक टी को थोड़ा ज्यादा प्रोसेस किया जाता है। Okay. ग्रीन टी का प्रोसेसिंग बिल्कुल कम होता है। दिस इज सेमी प्रोसेस्ड, और यू कैन से दिस इज सेमी फॉर्म। दिस इज नॉर्मल ब्लैक टी, दार्जिलिंग सेकंड फ्लश ब्लैक टी। White tea का तो प्रोसेस white tea leaves from इसे भी अच्छा ब्लैक टी में तो ज़्यादा प्रोसेस व्हाइट टी का प्रोसेसिंग बहुत कम है। अब आपको लो सर। ग्रीन टी से भी कम है। ग्रीन के फर्स्ट क्लास सेकंड अभी हम लोग मॉल रोड के ये इलाइट स्टूडियो के सामने यहाँ पे एक दुकान है जो कि है फ्लोरिस के उल्टे में ही है ये दुकान। हमने यहाँ से ये दो चीज ली है, बहुत ही अच्छी लगी, और दोनों ही रेनबो डिजाइन में है। तो ये मेरा है, ये बड़ा वाला टोपी, और ये काजल ने लिया अपने लिए, और हम लोग बहुत खुश हैं। खुश हो कि नहीं? इनमें और भी बहुत सारे हैं सामान, आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। तो आज हम लोग शॉपिंग कर रहे हैं। हम लोग ने मिक्स कैंडी भी ले रखी है बहुत सारी, 100 पीस की है मिक्स कैंडी, और हमने कैप ली है, और इसके पहले हम लोग ग्रीन टी लिए थे गोल्डन टिप से।
तो यहाँ पे दार्जिलिंग वर्ल्ड्स नाइसेस्ट प्लेस का एक वो लिखा है और इसको वो लोग ने डिस्प्ले किया है अपने सारे कल्चर को इस ट्रेन के साथ, इस ट्रेन में। और ये इनका जो एनिमल है, यहाँ पे इनका ये जो कल्चरल डांस हो रहा है, यहाँ पे इनकी ये टी गार्डन है, यहाँ पे इनका कुछ कल्चरल कुछ फंक्शन है। और ये तेंजिंग नॉर्गे और ये गोरखास। और यहीं पे ही आपको टैक्सी स्टैंड मिल जाएगा, यहाँ से आप अपना टैक्सी वैक्सी भी बुक कर सकते हैं। हमने अभी एक लेमन टी और एक दार्जिलिंग टी ऑर्डर की है यहाँ पे मॉल रोड से। और ये बहुत ही खूबसूरत सा होटल है, बहुत बड़ा भी है। और ये जो मैं अभी आपको डिस्क्राइब कर रहा हूँ, और यहाँ से पूरा मॉल रोड है। ये दार्जिलिंग टी है और काजल की दार्जिलिंग लेमन टी है। हम लोग वैसे लेमन टी बहुत पसंद करते हैं, हम लोग पीते भी रहते हैं। और आज मैं ये दार्जिलिंग टी ट्राई कर रहा हूँ, आपको बताऊंगा कैसा है इसका स्वाद। गाइस, तो ये दार्जिलिंग टी है, मैंने इसको ट्राई किया, मेरा थोड़ा चीनी ज़्यादा है बट ऐसे टेस्ट सही लग रहा है। बट इसकी लेमन टी बहुत टेस्टी है, मैंने भी पी, ये खुद भी बताई, बहुत अच्छी बनी है। गाइस, तो हमने ये बटर स्कॉच स्कूप लिया है, जिसका ये जो मेन टैलेंट है वो ये इसका वेफल में, जो कि अभी अभी गर्मा गर्म बना के दिया है और एकदम क्रंची है, बहुत ही मस्त था। अपने को यहीं पास में एक दुकान में मिला। गाइस, तो ये रात का नज़ारा है, कैमरा बिल्कुल भी जस्टिस नहीं कर पा रहा है इसके साथ, लेकिन मैं आपको अपनी आंखों देखी बता रहा हूँ कि ये नज़ारा इतना अमेजिंग लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि तारे ज़मीन पर रियल में है। हर लाइट माने यहाँ पे ब्लिंक हो रही है। और मुझे तो रब ने बना दी जोड़ी का वो सीन याद आ रहा है, जहाँ पे अचानक से लाइट बंद होगी और आई लव यू लिखा हुआ आएगा। तो ये था हम लोग का फर्स्ट डे का एंड। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। आगे और भी व्लॉग्स आने वाले हैं दार्जिलिंग सीरीज के, तो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।